दोस्तों फिलहाल हम चला रहे हैं टिगोर ईवी और इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है। प्रॉब्लम ये आ रही है कि जब ये गाड़ी चल रही है ना तो आवाज सुनो आप, कैसी आवाज आ रही है। तो जैसा कि आपने सुना ना, इसमें आवाज आ रही है, ऐसे लगा कि कोई पीछे मोटरसाइकिल का इंजन फिट कर दिया है। और जैसे ही गाड़ी 30-35 को पार कर रही है ना, तो उसके बाद इसमें ये साउंड आ रही है और मतलब काफी डिस्टर्बिंग साउंड है। तो अब आपको आगे इस वीडियो में बने रहिए, आपको बताएंगे कि आखिर किस चीज की साउंड है ये। एक बार दोबारा और आपको सुनाते हैं। देखो अब स्लो चल रही है, कोई साउंड नहीं है और आवाज जो है पीछे से आ रही है। अब हम थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते हैं गाड़ी की, अब सुनिए। तो जैसा कि आपने सुना कुछ ऐसी साउंड है। तो अब आगे आपको बताते हैं वीडियो में कि आखिर किस चीज की साउंड है और क्यों आ रही है। तो दोस्तों जो आपने मोटरसाइकिल वाली साउंड अभी सुनी थी वो आ रही थी इसके पिछले टायर से। और जब हमने चेक किया तो पता लगा जो साउंड थी वो आ रही थी इसके व्हील बेरिंग से। व्हील बेरिंग के लिए आपको इसका हब खोलना पड़ेगा, जो कि हमने पहले ही खोल दिया है। और बाकी बात की जाए तो इसके अंदर आपको ओरिजिनल टाटा का डालने की जरूरत नहीं है, आप फैक कंपनी का इसके अंदर बेरिंग डाल सकते हैं। और ये आप देख रहे हैं इसका व्हील हब। तो इसमें क्या है, सिर्फ सेंटर में देख रहे होगे आप बेरिंग है वो चेंज हो जाता है। और अब आपको दिखा देते हैं, ये फैग कंपनी का बेरिंग है और 1100 कुछ की रेट है। बाकी आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, काफी इंटरेस्टिंग वीडियो है।